साहित्य ज्ञान के संयोजन की एक ऐसी कला है जिसके माध्यम से यथावत जानकारियाँ समाज तक संप्रेषित की जा सकती हैं। नोएडा के सेक्टर 16 में स्थित मारवा स्टूडियो ने 3 दिवसीय ग्लोबल लिटरेरी फेस्टिवल का शानदार समापन हुआ। आज तीसरा दिन साहित्य और समाज के बीच संबंधों पर विशेष रूप से चर्चा हुई। इसके साथ ही साहित्य के महत्व को भी दर्शाया गया। मारवा स्टूडियो के संस्थापक एवं ICMEI के प्रेसिडेंट संदीप मारवा ने कहा है कि साहित्य समाज को यथार्थ रूप से दर्शाने का सबसे अच्छा और सरल माध्यम है। साहित्य के द्वारा हम किसी भी देश की सभ्यता, संस्कृति, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक सभी प्रकार की दशाओं को जान सकते हैं, समझ सकते हैं। साहित्य में वह शक्ति है जो समाज में क्रांतिकारी परिवर्तन ला सकती है। दुनिया में कई ऐसे साहित्यकार हुए हैं जिन्होंने देश में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में क्रांति फैलाई, और साहित्य की ताकत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है। हमें साहित्य के महत्व को समझना चाहिए और साहित्य के प्रति रुचि भी जगानी चाहिए। People of this country, but then it happened and it became a history because I had never seen ever in my life so many important people of this country together under one single roof. And that's she deserves a big round of applause. And I must give you just the name of these people who she has covered in this book. It all starts with Abhinav Bindra. I don't have to give explanation for these names because these names are celebrity in themselves. Indira Gandhi, Ajay Bijli, L.K. Advani, Smita Patil, Sanjay Gandhi, Ekta Kapoor and Smriti Irani, Lalu Prasad Yadav, Rajiv Gandhi, Amitabh and Jaya Bachchan and Arun Jaitley. Imagine the cream de la cream of this country is being covered under one single book. And her interaction right from Prime Minister, because I've been watching her, I think no one in this country has ever refused an appointment to Kumkum Chadda. I know that much. Whenever she has called up even Prime Minister, trust me, she has changed her appointments, unless and until it's a foreign involvement there. She has changed her appointments to discuss something or other with Kumkum Chadda, and I'm so happy that today Kumkum Chadda is here. And so there is very thin line between journalism and a writer. Remember that, because journalism is incomplete without writing, and writer somewhere down the line has to be journalist, because you have to have the power of eagerness, the inquisitiveness has to be there like a journalist and writer, so that they can write a better book and a better version of his own story. And we have another example right here, the chief. I mean, he's written more than 40 to 50 feature films. I mean, like, imagine. And that's the anxiousness to know the world, eagerness to know people, their habits, their mannerism, their way of living. They're deep into their stories, what exactly they're living their life, how they're living life. And this book explains about these very important 11 people under one roof. So let's give a big hand to Kumkum Chadda. Taali ka matlab taali hota hai. इस फेस्टिवल में देश विदेश के मेहमानों ने अपनी गरिमा में उपस्थिति दर्ज कराई और साहित्य के वर्तमान महत्व को भी जाना। इस कार्यक्रम में ICMEI के प्रेसिडेंट संदीप मारवा, उज्बेकिस्तान के एम्बेसडर फरहाद अर्जियेव, प्रसिद्ध डायलॉग राइटर आनंद एस वर्धन, प्रसिद्ध फिल्म लेखक गंगा प्रसाद विमल, कुमकुम चंदा, कार्यक्रम डायरेक्टर सुशील भारती के साथ कई गणमान्य उपस्थित रहे। निष्कर्षता कहा जा सकता है कि अगर कल्पना को आकार देना है तो शब्दों के माध्यम से साहित्य को आकार देना ही पड़ेगा, अर्थात बिना लिखे हम कुछ नहीं कर सकते। इस कार्यक्रम में शामिल हुए कई प्रसिद्ध फिल्म लेखकों ने कहा है कि लिखने के लिए डूब जाना पड़ता है, उसमें लीन होना पड़ता है,
तभी हम साहित्य से समाज की मनोदशा को प्रभावित कर सकते हैं। अफ्रीका से आए महानुभाव ने कहा कि भारत और अफ्रीका का सांस्कृतिक और साहित्य संबंध बहुत गहरा है। साहित्य से एक दूसरे के प्राचीन संबंधों को भी जानने का मौका मिलता है। कार्यक्रम में युग दृष्टा सर्वपल्ली राधा कृष्णन जी का पोस्टर भी लॉन्च किया गया और अंत में सभी मेहमानों को सर्टिफिकेट और मोमेंटो देकर सम्मानित किया गया। और इस कार्यक्रम में सबका ध्यान अपनी तरफ खींचने वाला वाक्य क्या रहा कि ICMEI के प्रेसिडेंट संदीप मारवा जी के लिए एक किताब लिखी गई और उनके हाथों से इसी मंच पर एक सरप्राइज के तौर पर विमोचन कराया गया, जिससे संदीप मारवा काफी प्रसन्न और भावुक हो गए। गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी, आई एम रियली एक्साइटेड टू बी पार्ट ऑफ दिस वेरी बिग इवेंट, वेरी सक्सेसफुल इवेंट। आई हैव ऑब्जर्व्ड इज द फिफ्थ वन, ईयर बाय ईयर इज इंप्रूविंग दिस इवेंट, बीइंग लिटरेरी is no a job, is part of our life. You can have a look in the history. It used to be on the wall through in the rock era, you know, with the rock and a club and with a hammer, no? After some time in Shakespeare era, appeared the paper and the pen with the ink. Following, you can have a look also up here the notebook and nowadays your mobiles. How we are improving. Thank you, sir. Thank you. So first of all, we are happy to be here in this Global Literary Festival. I'm from Rwanda. Rwanda is in East Africa, so there's a long relationship between India and the African continent for a long time, since long before colonialism. मैं समझता हूँ ऐसे festivals बहुत महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि लोगों को जोड़ते हैं, देशों को जोड़ते हैं और कई तरह के विचारधाराओं को प्रोत्साहित करते हैं। तो इसीलिए ये जितने फेस्टिवल्स होते हैं यहाँ संदीप मारवा जी के नेतृत्व में अच्छा होता है, लोगों को जैसे मैंने जोड़ता है और कई देश के लोग यहाँ आते हैं। Yeah, my name is Ernest Ramucho. I'm High Commissioner from Rwanda. I'm pleased to have been part of this important Global Literary Festival, which is a very, very important event, especially that we have a connection with the AFT and Marwa Studios. We have the Indo-Rwanda we established a few weeks ago. सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। देखना, अब देखिए जो ख्वाब देखे गए थे वो जब ख्वाब पूरे होते हैं तो फिर से एक बार जोश आ जाता है और बड़ा अच्छा और नया सोचने का। हमारे यहाँ से तीन दिन में तकरीबन 52 इवेंट जो हैं वो कंप्लीट होते नज़र आ रहे हैं। करीब 125 से भी ज़्यादा स्पीकर जो देश भर से यहाँ पहुँचे हैं उनकी मधुर वाणियाँ सुनकर मुझे भी बहुत ज्ञान प्राप्त हुआ है और 54 मुल्कों ने भाग लिया है और करीब 10 से भी ज़्यादा एम्बेसडर विभिन्न देशों के यहाँ पर पहुँचे हैं। मुझे खुशी है कि इस पूरे फेस्टिवल ने तकरीबन 30 से भी ज़्यादा किताबों की लॉन्चिंग हुई है और आज हमने सर्वपल्ली डॉक्टर राधा किशन को याद करते हुए, क्योंकि उनका डायरेक्ट संपर्क एजुकेशन के साथ रहा है, वो खुद टीचर थे, देश के उपराष्ट्रपति थे, फिर देश के राष्ट्रपति हुए और सबसे बड़ी बात तो ये कि वो देश के पहले चीफ स्काउट फॉर इंडिया थे। और हम लोगों ने अब तक की जो फुटफॉल चेक की है वो तकरीबन मुझे लगता है कि हम लोग 25,000 से भी ज़्यादा फुटफॉल इस फेस्टिवल की काउंट करेंगे, जो अपने आप में अब मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा और सक्सेसफुल लिटरेरी फेस्टिवल हुआ है। सबसे पहले तो लोगों को, अपने बच्चों को इसलिए मैंने याद दिलाया कि पासपोर्ट बना लीजिए, क्योंकि ये एक ऐसा एकमात्र संस्थान है जहाँ पर पता नहीं कब अचानक हमारे स्टूडेंट्स को मौका मिल जाए विदेश जाने का।
अभी दो स्टूडेंट हमारे जो हैं वो इटली जा रहे हैं, स्टेफानो रिची जो दुनिया का सबसे महत्वपूर्ण और नामी गरामी ड्रेस डिज़ाइनर है, उसके यहाँ पर दो बच्चों को मौका मिला है 3 महीने की इंटर्नशिप करने का। अभी 10 बच्चे हमारे लंदन जा रहे हैं, वहाँ पर एक बहुत बड़ा अंतर्राष्ट्रीय इवेंट हो रहा है, उसमें हमारे फैशन के बच्चे वहाँ जा रहे हैं। अभी 10 बच्चे करीब ग्रीस जा रहे हैं और एथेंस के अंदर एक बहुत ज़बरदस्त मिसेज इंडिया का आयोजन होने जा रहा है 6वीं दफ़ा, उसमें हमारे स्टूडेंट्स को मौका मिला है। मैं खुद पिछले हफ्ते मलेशिया से वापस आया हूँ और मेरे पास फिर से एक नई योजना तैयार हो गई है, कुछ फैशन के और कुछ जर्नलिज्म के स्टूडेंट्स को न्योता आया है हमारे इंस्टीट्यूशन से, जिन्हें मैं भेजना चाहता हूँ। तो जाएगा वही जिसके पास पासपोर्ट है, ड्राइविंग लाइसेंस काम नहीं आएगा। जी, मुझे लगता है कि मेरी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी ने मुझसे ही छुपा के रखा था और मुझे मालूम नहीं था कि एक किताब उन्होंने मेरे पे लिख डाली है। मुझे इतना तो मालूम था कि डॉक्टर हर्षवर्धन एक किताब लिख रहे हैं मेरे ऊपर, लेकिन मुझे पता नहीं था कि वो तैयार होकर छपकर और मेरे ही मंच से मेरे ही हाथों में वो उसका विमोचन कराने के लिए रख देंगे। और वो एक सरप्राइज़ आइटम था मेरे लिए, शायद मैं मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं था तो मैं भावुक हो गया। और डॉक्टर हर्षवर्धन को मैं तय दिल से बहुत प्यार करता हूं, क्योंकि दूरदर्शन में वो चीफ इंजीनियर थे और IBS इंडियन ब्रॉडकास्टिंग सर्विस के वो पहले बैच के सदस्य रहे हैं। उन्हें फादर ऑफ इंडियन टेलीविज़न का दर्जा है दिया गया है। और एक इतनी बड़ी शख्सियत जब आपके ऊपर किताब लिख रही है, तो वो मुझे लगता है कि इससे बड़ा सर्टिफिकेट मुझे लिटरेरी फेस्टिवल में और कोई नहीं मिल सकता। उन्होंने मेरे साथ यहाँ इसी भवन में तकरीबन 23 साल काम किया है। वो मेरी रग रग से वाकफ़ हैं, मेरे हर एक्शन से वो उसको जानते हैं। मैं समझता हूँ कि उनसे बढ़िया और राइटर कौन हो सकता था। देखिए, आज की जनरेशन बहुत लकी है, वो बहुत कुछ हमसे ज़्यादा अच्छा कर सकती है, क्योंकि उसके पास अतः नॉलेज है, फिंगर टिप्स पे नॉलेज है, वो कहीं भी कुछ भी वो कर सकती है जो हमें मुहैया नहीं थी हमारे ज़माने में। लेकिन उनको एक चीज़ जो करनी पड़ेगी, जो जिस चीज़ जो चीज़ मैंने बोली भी थी बहुत सीरियस, वो है कि आपको एक मोबाइल डी एडिक्शन कुछ घंटों के लिए, दिन भर के लिए कुछ घंटों के लिए जब आप बैठ के लिख रहे हैं, तब आपको वो एक डी एडिक्शन करना बड़ा ज़रूरी है मोबाइल का, क्योंकि उसमें रमते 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 आप रियलिटी से अलग होते जा रहे हैं, आप असलियत से अलग दूर होते जा रहे हैं।